الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال معزز علماء کرام محترم بزرگو نوجوان ساتھیو پردہ نشین ماں اور بہنوں خواتین کی ذمہ داریوں کے تعلق سے برادر عزیز شیخ ظفر نعمان مکی حفظہ اللہ انتہائی پرمغز اور مدلل خطاب ابھی آپ کے سامنے کر رہے تھے. اللہ تعالی ہم سب کے گھروں کی خواتین کو اسلامی تعلیمات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم اپنے گھروں کا ماحول اسلامی بنائیں اور گھروں کے اندر دن بدن جو برائیاں آ رہی ہیں, جو فتنے آ رہے ہیں, ان سے اپنے گھروں کو ہم سب پاک کریں. آمین. میرے بھائیوں, اس وقت پوری دنیا میں مسلمانوں کے جو حالات ہیں وہ کسی سے چھپے ہوئے نہیں ہیں. مسلمان اس وقت انتہائی قسم پرسی اور پریشانی کے حالات میں. مختصر الفاظ میں اگر یہ کہا جائے کہ یہ دور اس امت کے زوال کا دور ہے, یہ وقت امت کے ڈاؤن ہونے کا دور ہے. ایک دور تھا جب مسلمان دنیا کی سب سے اعلی قوم تھے, ان کے عروج کا دور تھا, اور یہ قوم, یہ امت, اس کو اللہ تبارک و تعالی نے تمام امتوں میں سب سے اونچا مقام عطا فرمایا ہے. یہ خیر امت ہے, یہ تمام امتوں میں سب سے بہترین امت ہے. اس کو جو دین دیا گیا وہ دین دنیا کا سب سے بہترین دین ہے. مگر آج آپ دیکھیں کہ مسلمانوں کے جان و مال محفوظ نہیں, مسلمانوں کی مساجد محفوظ نہیں, مسلمانوں کے دینی ادارے محفوظ نہیں. دنیا میں جانوروں کے حقوق کے لیے کمیشنز بنے,
दुनिया में दरिंदों और जानवरों के बचाने के लिए उनके हुकूक के लिए इदारे कायम हैं, मगर ये मिल्लत ये उम्मत आज इस हालत की शिकार है कि इसका खून बहता है और किसी को कोई परवाह नहीं, इसकी इज्जत लुटती है और किसी के माथे पर कोई शिकन नहीं आती। सबसे पहला सवाल तो यही है कि ये हालात आए क्यों। दुनिया की सबसे बेहतरीन कौम आज दुनिया की सबसे जलील कौम कैसे बन गई, उसकी हालत दुनिया की सबसे गिरी हुई हालत कैसे बन गई। कुरान करीम की एक आयत मैंने आपके सामने पढ़ी है, सूरह रात की आयत नंबर 11 है। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने एक उसूल बताया कि कौमों के उरूज और जवाल का अल्लाह ताला का एक कानून रहा है। अल्लाह ताला किसी कौम को तरक्की भी देता है फिर उसको डाउन भी करता है। क्यों करता है, कब करता है, अल्लाह ताला ने एक आयत के अंदर जवाब दिया, इन्नल्लाह ला युगयिरु मा बिकौमिन हत्ता युगयिरु मा बिअन्फुसिहिम। अल्लाह तबारक व ताला किसी कौम के हालात को उस वक्त तक नहीं बदलता है, मा युगयिरु हत्ता युगयिरु मा बिअन्फुसिहिम, जब तक वो कौम अपने हालात को खुद न बदल दे, जब तक उस कौम के अखलाक न बिगड़ जाए, उस कौम के आमाल न बिगड़ जाए, उस उम्मत की उस कौम की सीरत न बिगड़ जाए, उस उम्मत के अंदर बिगाड़ ना आ जाए, अल्लाह तबारक व ताला उस उम्मत के ऊपर अपनी नेमतों को नाजिल करना बंद नहीं करता है। वइजा अराद अल्लाह बिकौमिन सुअन फला मरद लहू, और जब अल्लाह ताला किसी कौम को बर्बाद करना चाहता है, जब अल्लाह ताला किसी कौम को जवाल से दोचार करना चाहता है, फला मरद लहू, तो उस कौम को दुनिया की कोई ताकत जवाल से बर्बादी से तबाही से नहीं बचा सकती है। वमा लहुम मिन दूनिही मिन वाल, और अल्लाह के अजाब से उस उम्मत को उस कौम को कोई बचाने वाला नहीं है। इस आयत करीमा ने क्लियर कर दिया कि उम्मत मुस्लिमा के ऊपर आज अगर जवाल है, परेशानी के हालात है, तो यह हमारे अपने करतूतों का नतीजा है। हमने अपने आप को बदला, अल्लाह ने हमारे हालात को बदला, वरना कल हम ही थे। ईरान का बादशाह रुस्तम था, उसने अपने दरबार को सजाया था, उसके दरबार में मुसलमान आने वाले थे। उसने सोचा कि ये अरब के रहने वाले बद्दू, इनको जरा अपने दरबार की रौनक दिखाता हूं, जरा इनको दिखाता हूं कि ईरान का कल्चर क्या है, फारस का कल्चर क्या है, किसरा के दरबार की शान क्या है। रुस्तम ने अपने दरबार को सजाया, बेहतरीन कालीन बिछाए गए, बेहतरीन उसने कपड़े पहने, सारे दरबारियों को बेहतरीन कपड़े पहने, और अल्लाह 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 के प्यारे नबी के सहाबे किराम का काफिला जब रुस्तम के दरबार में दाखिल हुआ है, 8 या 10 सहाबे किराम है जिनमें आगे हजरत रिबई बिन आमिर रजी अल्लाह तआला ने फटे पुराने पैबंद लगे कपड़े पहने हुए, हाथों में तलवार लिए हुए, और उस कीमती कालीन को अपने तलवार से रगेटते हुए घसीटते हुए ठीक रुस्तम के सामने पहुंच जाते हैं, रुस्तम के ठीक सामने खड़े हो जाते हैं। रुस्तम कहता है कि अरब के इन बद्दुओं के अंदर इतनी हिम्मत और इतनी जुरत कहां से आई कि दरबार ईरान में, दरबार किसरा में रुस्तम के सामने इतनी बदतमीजी और जुरत के साथ खड़े। मेरे दरबार की हैबत ने इनकी आंखों में कोई चमक नहीं पैदा की, मेरे बेहतरीन कालीन ने इनको हैरत और ताज्जुब पर मजबूर नहीं किया, मेरी चमक दमक ने इनको इनके ऊपर कोई फर्क नहीं पैदा, कोई फर्क नहीं डाला। रुस्तम ने पूछा, क्या मकसद है तुम्हारा, क्यों आए हो हमारे मुल्क में? हजरत रिबी इब्ने आमिर रजी अल्लाह तआला ने जवाब दिया था, जिना लिनुखरिज अल इबादा मिन इबादतिल इबाद इला इबादतिल्लाह अज़्ज़ा वजल। ऐ रुस्तम सुन ले, ऐ शाही ईरान सुन ले, हम दुनिया में इसलिए आए हैं ताकि बंदों को बंदों की गुलामी से निकालकर अल्लाह रब्बुल आलमीन की गुलामी की तरफ लेके चले जाए, बंदों की गुलामी से निजात दे के अल्लाह का गुलाम बना दे, ये हमारा मकसद है। वमिन जौरिल अदियानी, वमिन जौरिल अदियानी इला अदलिल इस्लाम, दुनिया के जुल्म और सितम से निजात देकर इस्लाम के अदल और इंसाफ को हम लोगों तक पहुंचाएं, ये हमारा मकसद है। कल वही उम्मत थी, वही कौम, आज हालात क्या है बताने की जरूरत नहीं है। नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया पर अगर आपकी नजर है
वर्ल्ड मीडिया पर अगर आपकी नजर है, आप जानते हैं कि मुसलमानों के हालात। और जब मैं अल्लाह के प्यारे नबी की एक हदीस पढ़ता हूं तो ऐसा लगता है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज के हालात को सामने रख करके ये बात बयान की है जो इस हदीस में बयान की। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह अपनी हदीस की किताब सुनन अबी दाऊद में ये हदीस लाए हैं। हदीस के रावी हजरत सौबान रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यूशिकुल उमम अन तदा अलैकुम कमा तदा लकल तुइला कसातिहा। ऐ मुसलमानों, वो दौर आने वाला है, वो हालात आने वाले हैं जब दुनिया की सारी कौमें तुम पर टूट पड़ेंगी, तुम्हें बर्बाद करने के लिए तैयार हो जाएंगी, तुम्हें लूटने के लिए तैयार हो जाएंगी। कमा तदाल अकल तुला कसातिहा, जैसे दस्तरखान लगता है, लोग दस्तरखान पे खाना खाते हैं, एक ट्रिप खाना खाती है, दूसरे ट्रिप को दावत देती है, आ जाओ हमने खा लिया अब तुम भी खा लो। कमा तदाल अकल तुला कसातिहा, दस्तरखान पर जैसे लोग एक दूसरे को बुलाया करते हैं, ऐ मुसलमानों तुम्हें मारने के लिए, तुम्हें काटने के लिए, तुम्हें तुम पर जुल्म सितम करने के लिए लोग एक दूसरे को दावत देंगे। सहाबा ने पूछा, अल्लाह के प्यारे नबी अमिन किल्लतिन नहनु यौमैज़िन, ऐ अल्लाह के प्यारे नबी क्या उस वक्त मुसलमानों की तादाद कम होगी, क्या हम तादाद में थोड़े होंगे? फरमाया, नहीं नहीं, बल अंतुम यौमैज़िन कसीर, तुम्हारी तादाद बहुत होगी। वलाकिन्नकुम गुसाउन कगुसाइस सईल, लेकिन तुम सैलाब के ऊपर, पानी के ऊपर जो झाग होता है, पानी के ऊपर जो झाग होता है, मुसलमानों तुम्हारी हैसियत उस झाग की तरह हो जाएगी, यानी तुम्हारी कोई वैल्यू ना होगी, तुम्हारे अंदर कोई ताकत ना होगी, हाथ लगाओ तो खत्म हो जाए, तुम्हारी वो हालत हो जाएगी। वलयंज़िअन्नल्लाहु मिन सुदूरी अदुव्विकुम अल-महाबता मिनकुम, अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से तुम्हारा रोबो दबदबा खत्म कर देगा, तुम्हारे दुश्मन तुमसे नहीं डरेंगे। वला यक्ज़िफन्नल्लाहु फी कुलूबिकुम अल-वहना, और अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों के अंदर वहन नाम की एक बीमारी डाल देगा। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह ये वहन नाम की बीमारी क्या होती है? आपने फरमाया, हुब्बु दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया की मोहब्बत तुम्हारे दिलों में रच बस जाएगी और मौत तुम्हारी नजदीक सबसे बुरी चीज हो जाएगी। ये हदीस है, आप गौर करें हदीस पाक का एक एक लफ्ज जो है आज 100% हालात की अक्कासी कर रहा है। क्या मुसलमानों की तादाद कम है? दुनिया का हर पांचवा आदमी मुसलमान, दुनिया का हर पांचवा आदमी मुसलमान, बड़ी आबादी है पूरी दुनिया में मुसलमान। और ऐसा नहीं कि वसाइल कम है, दौलत में इनका कोई मुकाबला नहीं है, इनके अपने ममालिक हैं, अपनी कंट्रीज हैं, इनके पास पावर है, मगर आज दस्तरखान पर जैसे लोग टूट पड़ते हैं, आप देखें पूरे दुनिया के हालात, आप उठा के देखें, सबसे सस्ता खून अगर है तो मुसलमान का खून है। एक बात बताऊं, ईमान जब कमजोर होता है तो तादाद ज्यादा होने से कुछ नहीं होता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में एक लड़ाई लड़ी गई, गज़वे हुनैन। इस लड़ाई में मुसलमानों की तादाद 12,000 थी, इससे पहले किसी लड़ाई में मुसलमानों की तादाद इतनी नहीं थी, 12,000। और मुसलमान इतने तैयार किसी जंग में नहीं थे जितने इस जंग में थे। दुश्मन की तादाद कम थी, मुसलमानों की तादाद ज्यादा थी। फतह मक्का के बाद यह जंग लड़ी गई। मुसलमानों में तकरीबन 2,000 के करीब वो लोग थे जो अभी नॉमुस्लिम थे, अभी नया नया इस्लाम लाए थे, अभी इस्लाम उनके दिलों की गहराई तक नहीं पहुंचा था। उन लोगों ने आपस में कहा, अरे आज तो हमें कौन हरा सकता है, हमारी तादाद भी ज्यादा है, हथियार भी ज्यादा है। यह जुमला उनकी जुबान से निकला। अल्लाह, ये ईमान की कमजोरी की दलील है। एक मोमिन को अपने अपने वसाइल से ज्यादा अल्लाह ताला की तौफीक पर भरोसा होता है। 12,000 की तादाद है मुसलमानों की, दुश्मन की तादाद कम है, मगर ये लड़ाई थी कबीले हवाजिन और सकीफ से, ताइफ में रहते थे। अगर आप भी आज मक्के में जाएं, उमरा करने जाएं, तो ताइफ का पूरा इलाका पहाड़ी इलाका है, बड़ा खूबसूरत सीन होता है जब वहां से गाड़ी घूमती है, उसको ताइफ को कहते हैं, सऊदी अरब का कश्मीर। लोग वहां गर्मी में, सऊदी अरब के जो ऑफिस होते हैं वो गर्मी में वहीं चले जाते हैं, लोग छुट्टियां गुजारने जाते हैं ताइफ के अंदर, पहाड़ी इलाका है। पहाड़ी में वो कबीले के जितने हवाजिन और सकीफ के लोग थे, वो तीर अंदाज थे, तीर मारने में माहिर थे, तीर चलाने में, सब छुप गए।
और 12,000 का ये लश्कर जब पहुंचा है वादी हुनैन में, उन्होंने पहाड़ियों से जो तीर चलाना शुरू किया है, मुसलमानों का लश्कर तितर बितर हो गया। 12,000 का लश्कर तितर बितर हो गया और हालात यहां तक पहुंचे कि सहाबे किराम भागने लगे। अल्लाह के रसूल के सहाबा का ये रिकॉर्ड कभी नहीं था कि मैदान छोड़ के भाग जाए, लेकिन ये हालात थे, जान जान जा रही थी और दुश्मन हावी था। सहाबे किराम भाग रहे थे, अल्लाह के नबी के साथ 300 या 400 लोग बचे थे, मगर कुर्बान जाऊं अपने नबी की सुजात और बहादुरी पर कि मेरा नबी उस सख्ती के आलम में, उस क्रिटिकल सिचुएशन में भी अल्लाह के नबी मैदान जंग में बीच में खड़े थे और आप आवाज दे रहे थे, आनंद नबी उल्ला कजीब अनप अब्दुल मुत्तलिब, लोगों सुनो, मैं अल्लाह का सच्चा नबी हूं, मैं झूठा नहीं हूं, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूं, ये इबाद अल्लाह, अल्लाह के बंदो इधर आओ। बाद में अल्लाह ताला ने एक हवा चलाई और उस हवा के चलने के बाद, उस आंधी के चलने के बाद मुसलमानों के दिल को थोड़ी मजबूती मिली और कुफ्फार के हौसले पस्त हो गए, फिर अल्लाह ताला ने गलबा दिया। ये इस पूरी जंग की डिटेल है और मेरी आपसे गुजारिश है कि अल्लाह के रसूल की जो के जमाने में जो जंगें लड़ी गई उनका मुताला कीजिए। आपके इस इलाके से बहुत करीब में इसी मरकजी दारुल उलूम जामिया सल्फिया के उसी सहन और कैंपस के अंदर बैठकर मौलाना सफीउर रहमान मुबारकपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने अर-रहीकुल मख्तूम लिखी थी। कम से कम हम सबके घरों में यह किताब होनी चाहिए, हमारे बच्चे बच्चे को यह किताब उसके मताले में होनी चाहिए। अगर आज मैं यहां सबसे सवाल करूं कि किस किस ने अर-रहीकुल मख्तूम पढ़ी है तो शायद चंद हाथ उठेंगे। मैं चाहता हूं कि अगली बार जब इस मस्जिद में मैं तकरीर करने के लिए बैठूं और मैं पूछूं कि अर-रहीकुल मख्तूम किस किस ने पढ़ी है तो यहां बैठे हुए हर आदमी का हाथ उठ जाए कि हाँ हमने पढ़ी। ये इस जामिया सल्फिया के सहन की ये खुशकिस्मती है कि उसी के कैंपस में रह करके मौलाना सफीउर रहमान मुबारकपुरी ने अर-रहीकुल मख्तूम लिखी थी, जो पूरी दुनिया में सीरत की सबसे आला किताब मानी गई। तो अल्लाह के रसूल की सीरत पर बड़ी बेहतरीन किताब है, उसको आप पढ़िए। अल्लाह के नबी के दौर की जो जंगें हैं, जो गजवात है, उनको पढ़िए आप, उसमें बड़ा सबक है हमारे। तो गजवे हुनैन की बात मैं कर रहा था, अल्लाह ताला ने सूरह तौबा के अंदर नक्शा खींचा है, وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذَا عَجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ। اے مسلمانوں حنین کا دن یاد کرو، حنین کی لڑائی یاد کرو، جب تم بہت زیادہ تھے تعداد میں، اِذَا عَجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ تمہاری تعداد پر تمہیں ناز ہو گیا، تم اپنی تعداد پر اترانے لگے، فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا تمہاری تعداد نے تمہیں کوئی فائدہ نہیں پہنچایا، وَزَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ اور زمین تنگ ہو گئی تمہارے اوپر، حالات پریشانی کے ہو گئے، تم میدان جنگ چھوڑ کر بھاگنے لگے، ثُمَّ أَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَىٰ رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ، پھر بعد میں اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کی مدد کی اور ان کے اوپر سکون نازل کیا۔ تو ایمان میں جب کمزوری پیدا ہوئی تو تعداد کام نہیں آئی، آج حالات وہی ہیں، آج ہمارا ایمان کمزور ہے۔ تو سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ ان موجودہ حالات میں ہم کیا کریں، مسلمانوں کی ذمہ داری کیا ہے، مسلمان ان حالات میں کیا کریں۔ تو بہت لمبی گفتگو نہیں کرنی، 8 بجے اذان ہے، ہم 10 پوائنٹ آپ کے سامنے بیان کریں گے، 10 ذمہ داریاں موجودہ حالات میں، 10 کام جو ہمیں اور آپ کو کرنے ہیں۔ سب سے پہلا کام، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 120 میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَزُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، اے ایمان والو اگر تمہارے اندر 2 چیزیں پیدا ہو جائیں تو دشمنوں کی چال تمہارا کوئی نقصان نہیں کر سکتی، دشمن تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے اگر 2 چیزیں تمہارے اندر پیدا ہو جائیں۔ کون سی 2 چیزیں ہیں؟ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، ایک صبر پیدا ہو جائے، ایک تقویٰ پیدا ہو جائے۔ جانتے ہیں صبر کس کو کہتے ہیں؟ ہم لوگ صبر کا مطلب سمجھتے ہیں کہ مصیبت آ جائے آدمی صبر کرے، بچے کا انتقال ہو گیا عورت صبر کرے، ماں کا انتقال ہو گیا بیٹا صبر کرے، بے شک یہ بھی صبر ہے، مگر صبر کی 3 قسمیں ہوتی ہیں، یاد رکھیں۔ سب سے پہلا صبر ہوتا ہے الصبر علی الطاعۃ، اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے کاموں پر جمے رہنا، حالات کچھ بھی ہوں دین کے اوپر جمے رہنا، ڈٹے رہنا، یہ بھی صبر ہے۔ صحابہ کرام کی زندگیوں کو اٹھا کے دیکھیں،
हालात से उन्होंने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। बिलाल हबशी को तपती रेत पे लिटाया गया मगर उनके उनसे तौहीद नहीं छूटी। हजरत सुमैया को बेदर्दी से शहीद किया गया मगर उन्होंने ईमान से कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। दीन पर जमे रहना, अल्लाह की इताअत के कामों पर जमे रहना, यह भी सब्र है। और इसी सब्र की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह ताला कहता है इन्नल्लज़ीन क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफू वला तहज़नू वअबशिरू बिल जन्नतिल लती कुंतुम तुअदून। मेरे बंदो, तुमने अगर अल्लाह को अपना रब मान लिया और फिर उसी के ऊपर जम गए तो हमारे फरिश्ते तुम्हारे पास आएंगे, तुम्हें बशारत देंगे जन्नत की, तुम्हें बशारत देंगे कामयाबी की। तो सब्र होता है दीन पर जमे रहने को। और सब्र की दूसरी किस्म सब्र अनिल मासिया, गुनाह करने का मौका है, गुनाह करने का माहौल है, गुनाह करने की गुंजाइश है, फिर भी आदमी गुनाह से अपने आप को बचा ले, ये भी सब्र है। आज हम लोग बोलते हैं ना हालात बहुत खराब है, माहौल बहुत खराब है, एक नौजवान को जिनाकारी और बदकारी से बचाना बहुत मुश्किल है, एक नौजवान लड़की को अपनी इफ्फत और इस्मत को बचाना बहुत मुश्किल है, मुश्किल है, यकीनन मुश्किल है, मगर यही तो हमारे सब्र का इम्तिहान है कि गुनाह करने का मौका मिल रहा है मगर अल्लाह के डर की वजह से हम गुनाह से अपने आप को बचा लें, यह सब्र की दूसरी किस्म है। और सब्र की तीसरी किस्म मुसीबत आने पर सब्र किया जाए, कोई बीमारी आ जाए, कोई तकलीफ आ जाए, किसी का इंतकाल हो जाए, आदमी अल्लाह से बेहतर की उम्मीद रखते हुए सब्र करे, तो सब्र करे और तकवा पैदा कर ले। अल्लाह कहता है दुश्मन तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तकवा किसको कहते हैं, तकवा क्या है? हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने तकवा की डिफिनेशन की है। तकवा किसको कहते हैं? तकवा चार चीजों का नाम, याद रखें, तकवा चार चीजों का नाम है, अल खौफ मिनल जलील वल अमल बित तंजील वर रिजा बिल कलील वल इस्तेदाद लियौमिर रहील। चार चीजों का नाम तकवा है, अल्लाह से डरा जाए, अल्लाह की शरीयत पर अमल किया जाए, अल्लाह ताला जिंदगी में थोड़ा दे ज्यादा दे उस पर राजी रहा जाए, और कयामत के दिन की या मौत के दिन की तैयारी की जाए। चार काम करने का नाम तकवा है। तकवा सिर्फ जुबान से कहने का कि मैं अल्लाह से डरता हूं, ये तकवा नहीं है। ये चार चीजें जब पैदा हो जाएं तब ये माना जाएगा कि आदमी मुत्तकी है। तो अल्लाह वादा कर रहा है कि तुम सब्र पैदा कर लो, तुम तकवा पैदा कर लो, दुश्मन तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो ये पहली जिम्मेदारी है कि हम अपने अंदर सब्र पैदा करें, अपने अंदर तकवा पैदा करें। नंबर दो, दूसरी चीज, तवक्कुल, अल्लाह की जात पर भरोसा। हम अल्लाह के मानने वाले हैं, हमारी पेशानी जब झुकी है अल्लाह के सामने झुकी, हमने जमीन को देवी नहीं कहा, हमने आसमान को देवता नहीं कहा, हमने बारिश की इबादत नहीं की, हमने जानवरों की इबादत नहीं की, हमने मजारों पे सजदे नहीं किए, हमने औलिया अल्लाह की इबादत नहीं की, हम एक अल्लाह के मानने वाले हैं, वो अल्लाह हमारी मदद जरूर करेगा, ये भरोसा पैदा हो जाए। और ये भरोसा जब पैदा हो जाए ना, तो हालात कुछ भी हो इंसान घबराता नहीं। जरा याद करो गारे सौर का हाल, गारे सौर का हाल याद करो। अल्लाह के प्यारे नबी अपने यारे गार हजरत अबू बकर सिद्दीक के साथ, दुश्मन बिल्कुल गारे सौर के करीब पहुंच चुका है। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला को घबरा के कहते हैं लो नजर अहदुहुम तहत कदमैहि लाबसरना, ऐ अल्लाह के नबी, अगर उन लोगों ने जरा सा भी नीचे देख लिया तो हम तो पकड़ लिए जाएंगे, गिरफ्तार हो जाएंगे। सोचो जरा क्रिटिकल सिचुएशन कितनी क्रिटिकल है। अल्लाह के नबी को जिंदा या मुर्दा पकड़ने के लिए पागल कुत्ते की तरह लोग घूम रहे हैं, और वहां बिल्कुल करीब पहुंच चुके हैं और हजरत अबू बकर घबरा रहे हैं, मगर अल्लाह के प्यारे नबी के दिल में अल्लाह की जात पर कैसा भरोसा था, कैसा तवक्कुल था। अल्लाह के प्यारे नबी ने उस सिचुएशन में कहा ला तहजन इन्नल्लाह माना, ऐ अबू बकर घबराओ नहीं, अल्लाह हमारे साथ, अल्लाह हमारे साथ। अल्लाह वाले को अल्लाह की जात पर इतना भरोसा हो सकता है कि दुश्मन सामने है मगर दिल और दिमाग मुतमईन और पुरसकून है, और जुबान पर एक ही जुमला है, इन्नल्लाह माना, अल्लाह हमारे साथ। मुस्नद अहमद वगैरह की बात रिवायात से मालूम होता है कि गारे सौर के ऊपर अल्लाह ताला ने मकड़ी को भेज दिया। हाफिज इब्ने हजर वगैरह ने इस रिवायत को सही करार दिया, मकड़ी को भेज दिया, मकड़ी ने जाले बुन दिए। दुश्मन जब पहुंचा गारे सौर के पास, कहा यहां तो जाला है, लगता है कि कई महीने से, कई हफ्ते से, कई साल से कोई इस गार में नहीं गया है, इसमें कोई नहीं हो सकता। अल्लाह ताला कुरान में कहता है
وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا, اللہ نے اپنے نبی کی مدد کی ایسے لشکر سے جس کو تم دیکھ نہیں سکتے. اللہ اگر مدد کرنے پر آ جائے تو مکڑی کے ذریعے مدد کر سکتا ہے اپنے نبی کی. اللہ نے مکڑی کو بھیج دیا, مکڑی نے جالے بن دیے. تو یہ بھروسہ ہونا چاہیے اللہ کی ذات. حضرت موسیٰ علیہ السلام جا رہے ہیں اپنے ساتھیوں کو لے کر, پیچھے فرعون پیچھا کر رہا ہے. چلتے چلتے دریائے قلزم آ گیا, سامنے دریائے قلزم آ گیا اور پیچھے فرعون کا لشکر ہے. اللہ تعالیٰ سورہ شعرا میں نقشہ کھینچتا ہے, پلما ترا الجمان کالا صحاب موسا انا لمدرکون, جب دونوں فوجیں آمنے سامنے ہو گئیں, موسیٰ علیہ السلام کے ساتھیوں نے فرعون کے لشکر کو دیکھا, کہنے لگے موسیٰ انا لمدرکون, اب تو ہم پکڑ لیے جائیں گے, اب تو گرفتار ہو جائیں گے. اے موسیٰ, سامنے دریا ہے اور پیچھے فرعون کا لشکر ہے, دائیں بائیں کوئی راستہ نہیں ہے. اے موسیٰ, تم نے تو ہمیں پھنسا دیا, انا لمدرکون, اب تو ہم پکڑ لیے جائیں گے. دیکھیے, یعنی یہ وہ سچویشن ہے جس میں بڑے سے بڑے کلیجے والے کا کلیجہ ہل جائے, کہ سامنے فرعون پورا لشکر لے کے آ رہا ہے, موسیٰ علیہ السلام اپنے مٹھی بھر ساتھیوں کے ساتھ جا رہے ہیں, سامنے دریا ہے, بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں ہے. مگر موسیٰ علیہ السلام بڑے اطمینان سے جواب دیتے ہیں, قال کلا ان معی ربی سیہدین. موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں ایسا کبھی نہیں ہو سکتا, اے میرے ساتھیوں, میرا رب میرے ساتھ ہے, میرا رب ضرور کوئی نہ کوئی راستہ نکالے گا, میرا رب اس طریقے سے مجھے برباد نہیں کر سکتا ہے. ابھی موسیٰ کی زبان سے یہ الفاظ نکلے تھے, قرآن کہتا ہے فَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنِ اضْرِب بِّعَصَاكَ الْبَحْرَ, ہم نے موسیٰ کو حکم دیا, اے موسیٰ تم اپنی لاٹھی کو نکالو اور اپنی لاٹھی کو زمین پر مارو, پانی پر مارو, دریا کے پانی پر مارو. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی کو دریا کے پانی پر مارا, فَانْفَلَقَ, دریا کا پانی پھٹ گیا, دریا کے پانی میں راستہ بن گیا. فکان کل فرق کالطود العظیم, اور دریا کا پانی دونوں طرف پہاڑ کی طرح رک گیا اور بیچ میں راستہ بن گیا, اور موسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کے ساتھ چلے گئے. اللہ کی ذات پر وہ بھروسہ آج ہمارے اندر نہیں ہے. آج ہماری زبان سے اللہ کے اوپر بھروسے کی بات نہیں نکلتی, مایوسی کی بات نکلتی. نہیں میرے بھائی, پریشانی کے حالات پہلے بھی آئے ہیں. تاتاریوں نے مسلمانوں کی اینٹ سے اینٹ بجا دی تھی, پورا بغداد لوٹ لیا تھا, دریائے نیل کا پانی مسلمانوں کے خون سے لال ہو گیا تھا. کیا مسلمان ختم ہو گئے دنیا سے؟ نہیں, حالات جیسے بھی آئے اللہ اپنے بندوں کی ضرور مدد کرتا ہے. یہ دوسری چیز ہمیں اور آپ کو اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے. نمبر تین, تیسری ذمہ داری جو ہماری اور آپ کی موجودہ حالات میں, مسلمانوں کو اتحاد کی ضرورت. آج مسلمانوں میں مسلک کا اختلاف, برادری کا اختلاف, علاقے کا اختلاف, زبان کا اختلاف, رنگ و نسل کا اختلاف, کتنا اختلاف. ہمارا کلمہ ایک ہے, ہمارے نبی ایک ہے, ہمارا قرآن ایک ہے, ہمارا دین ایک ہے, ہمارا قبلہ ایک ہے, لیکن آج ہم بٹے ہوئے ہیں. علامہ اقبال کہتے ہیں فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں, کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں, کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں. اخباروں میں خبر آتی ہے بہار کے اندر ایک گاؤں میں انصاری برادری کے لوگ بھی رہتے ہیں, شیخ برادری کے لوگ بھی رہتے ہیں, لیکن انصاریوں کا اور شیخ کا راستہ الگ الگ ہے. انصاری کے راستے سے شیخ نہیں گزر سکتے, شیخ کے راستے سے انصاری نہیں گزر سکتے. یہ برادری بات, یہ ذات پات کی تقسیم ہمارے اندر نہیں میرے بھائیو, ہم ایک ہیں. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا, اللہ کہتا ہے میری رسی کو مل کر تھام لو, اتحاد پیدا کرو. بلا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم, لڑو نہیں, آپس میں اختلاف نہ کرو, تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. مسلمانوں کو آپس میں ایک دوسرے کا مددگار ہونا چاہیے. المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا, اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ مسلمان مسلمان کے لیے بلڈنگ کی طرح ہونا چاہیے, ایک عمارت کی. ایک عمارت جب کھڑی ہوتی ہے اس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو طاقت دیتا ہے. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو طاقت دے, ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو سپورٹ کرے. مسلم شریف کی حدیث میں اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں مثل المؤمنین فی توادہم وتعاطفہم وتراحمہم کمثل الجسد الواحد, مسلمانوں تم انسانی جسم کی طرح ہو جاؤ, تو تم ہیومن باڈی کی طرح ہو جاؤ, تم مانو شریر کی طرح ہو جاؤ. انسان کے شریر میں کہیں ایک کانٹا بھی چبھتا ہے تو پورا جسم بے قرار ہو جاتا ہے, پورا جسم بے قرار ہو جاتا ہے. مسلمان کو ایک دوسرے سے ایسا کنیکٹڈ ہونا چاہیے, ایسا جڑا اور ایسا ہونا چاہیے. تو یہ تیسرا کام میرے پیارے محمد کو کرنا ہے, اتحاد میں کرنا ہے.
नंबर चार, चौथी जिम्मेदारी मौजूदा हालात में हमारी और आपकी। आज हम जलील हैं, आज हम मारे जा रहे हैं, क्योंकि हम अल्लाह के दीन से दूर हैं। इस दीन की तरफ पलटो। हमें अल्लाह ने सबसे बेहतरीन दीन अता किया है, दुनिया के किसी और दीन के अंदर वो बात नहीं। हमारा दीन हमें पेशाब और पाखाना करने के आदाब भी बताता है, हमारा दीन हमें बीवी से मिलने का तरीका भी बताता है, हमारा दीन हमें मैदान जंग के उसूल भी बताता है, हमारा दीन हमें तिजारत करने के उसूल भी बताता है। इस दीन की तरफ पलटो तभी कामयाब हो। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अबू दाऊद की रिवायत है, इज़ा तबायातुम बिल ईना, ऐ मुसलमानों जब तुम्हारे अंदर बेईमानी आ जाएगी, वह अखस तुम अजना बल बकरी, और तुम गाय की तुम पकड़ के बैठ जाओ, वह रजी तुम भी सरी, और खेती बाड़ी और दुनिया की दौलत पर तुम खुश हो जाओगे, वह तरक तुमुल जिहाद, और अल्लाह की राह में कुर्बानी देने का जज्बा तुम्हारे अंदर से खत्म हो जाएगा। सल्लल्लाहु अलैकुम जुल्लन ला यनज़ुहु हत्ता तरजउ इला दीनकुम, अल्लाह ताला तुम पर ऐसी जिल्लत और रुसवाई डाल देगा कि तब तक वो रुसवाई खत्म नहीं होगी जब तक तुम अल्लाह के दीन की तरफ पलटोगे नहीं। आज का मुसलमान अपने दीन से दूर है मेरे भाई, इस दीन की तरफ पलटने की जरूरत है। ये दीन कहां है? ये दीन कुरान और हदीस में है। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, इन्नी कद तरक्तु फीकुम शैइन लन तज़िल्लु बादहुमा किताबल्लाहि वसुन्नती, दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, अपना लो कभी गुमराह नहीं हो सकते, एक रब का कुरान है और एक मेरी सुन्नत है। तो ये चौथी जिम्मेदारी है कि हम दीन की तरफ पलटे। नंबर पांच, मौजूदा हालात में हमारी पांचवी जिम्मेदारी मेरे प्यारे साथियों ये है कि हम अपने अंदर ताकत पैदा करें। वो ताकत जिस्म की भी हो, वो ताकत टेक्नोलॉजी की भी हो, वो ताकत इल्म की भी हो। अल्लाह ताला कहता है सूरह तौबा के अंदर, वा अइद्दु लहुम मस्तातुम मिन कुव्वतिन व मिन रिबातिल खैल तुरहिबून बिही अदुवल्लाहि व अदुवकुम, मुसलमानों तुम्हारे अंदर कम से कम इतनी ताकत तो होना चाहिए कि दुश्मन तुम्हारे ऊपर हमला ना करे। वो कहते हैं ना, न हलवा बन के जो चाहे सो चखे, न हलवा बन के जो चाहे सो चखे, न कड़ुआ बन के जो चखे सो थूके, इतने मीठे भी न बन जाओ, हलवा भी न बन जाओ कि जिसका जी चाहे चट कर जाए, और इतने कड़वे भी न बनो कि जो चखे वो थूक दे। मुसलमानों से कहा गया, तुम्हारे अंदर इतनी ताकत तो हो कि तुम्हारा दुश्मन तुमसे डरे। आज हमारे नौजवानों को देखिए, गुटखा खा खा के और फजूल कामों में अपने जिस्मों को बर्बाद कर रहे हैं। मुसलमान अपने जिस्म के एतबार से भी ताकतवर होना चाहिए, हमारे मुसलमान नौजवानों को जिस्मानी एतबार से भी ताकतवर होना चाहिए। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, अल मोमिनुल कवीयु खैरुम मिनल मोमिनिस ज़ईफ, ताकतवर ईमान वाला कमजोर ईमान वाले से बेहतर होता है। मोमिन तो सब है, लेकिन ताकतवर मोमिन अल्लाह को ज्यादा पसंद। तो ये पांचवा काम हमें और आपको करना है कि अपने अंदर ताकत पैदा। आज टेक्नोलॉजी का दौर है, आज तरक्की का दौर है। आज आप देखें टेक्नोलॉजी के मैदान में मुसलमान कितना पीछे है। अभी आपने सुना होगा पुलवामा के अंदर अभी हमारे सिपाहियों को मारा गया, दहशतगर्दों ने हमला किया। मुर्तजा अली नाम का एक साइंटिस्ट है, उसने कहा कि हम पुलवामा में जो हमारे सैनिक मरे हैं, हम उनके परिवार की, उनकी फैमिली की मदद के लिए 110 करोड़ रुपए की मदद करेंगे। मीडिया वालों ने उसको पकड़ा, भाई 110 करोड़ आप कहां से लाएंगे? तो उसने बताया कि मेरे पास एक ऐसी टेक्नोलॉजी है कि अगर वो भारत सरकार पास कर देती है तो 110 करोड़ मेरे लिए कुछ मुश्किल नहीं। और टेक्नोलॉजी उसने बताई कि वो जो पेट्रोल होता है, पेट्रोल के अंदर से कुछ ऐसी तरंगे निकलती है, पेट्रोल के अंदर से कुछ ऐसी रेस निकलती है पेट्रोल और डीजल से, कि उसको ट्रैक करके हम पता कर सकते हैं कि इस गाड़ी में क्या क्या है। किसी भी गाड़ी के पेट्रोल से निकलने वाली रेस के जरिए हम ट्रैक कर सकते हैं। मुर्तजा अली नाम है उस आदमी का, देखने में एक आम आदमी लगता है, लेकिन साइंटिस्ट इन्वेंटर है, उसके अंदर ये अल्लाह ताला ने दिमाग दिया है। आज भी ऐसे मुसलमान है हमारे मुल्क के अंदर। तो हमारे बच्चों को साइंस के मैदान में भी आगे आना चाहिए, टेक्नोलॉजी के मैदान में भी मुसलमानों, ये इस दौर की ताकत है। अल्लाह ताला कहता है वो ताकत अपने अंदर पैदा करो। नंबर छह, छठी जिम्मेदारी मौजूदा हालात में मुसलमानों की, छठी जिम्मेदारी मेरे प्यारे साथियों ये है, आज बहुत सारे मसाइल की जड़ क्या है, हम उलमा से राबते में नहीं है, उलमा से राबते में नहीं। आज इंटरनेट बहुत बड़े अल्लामा बने हुए हैं, गूगल बहुत बड़े मुफ्ती बने हुए हैं। इंटरनेट और गूगल की मदद से दो चार चीजें हमने पढ़ ली, जान ली, हमें लगा कि हमने पूरे दीन को सीख लिया, और ये 10-10, 12-12 साल वो उलमा हमारे बेचारे जो मदारिस में पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, वो बेकार टाइम पास कर रहे हैं। ये मिजाज
کہ امت کو گمراہی کی طرف لے کے جا رہا ہے. علماء سے دوری کے نتیجے میں کیا کیا ہو رہا ہے. ابھی یہ جو دہشت گرد جو نظر آ رہے ہیں, ان کے ویڈیوز آتے ہیں, یہ قرآن کا نام لیتے ہیں, یہ اللہ کا نام لیتے ہیں, جہاد کا نام لیتے ہیں. یہ کون سا جہاد ہے میرے بھائی؟ یہ کون سا قرآن ہے؟ میرے رب کا قرآن کبھی دہشت گردی کی تعلیم نہیں دیتا. میرے نبی کے اوپر جو قرآن اترا ہے اس قرآن میں کسی بے قصور کو مارنے کا حکم نہیں. مگر آج علماء سے رہنمائی حاصل نہ کرنے کے نتیجے میں آج ہمارے نوجوانوں, بہت سارے امت کے نوجوانوں کو آج دہشت گردی کی طرف لے کے جایا جا رہا ہے. دین کے نام پہ غلط چیزیں پروسی جا رہی. نہیں میرے بھائی, علماء سے جڑے رہیے. دین کا کوئی بھی میٹر آئے, ہم بیمار ہوتے ہیں, ہم جھولا چھاپ ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے. انجینئرنگ کا میٹر آئے, انجینئر حل کرتا ہے. میڈیکل کا مسئلہ آئے, ڈاکٹر حل کرتا ہے. دین اتنا سستا ہے, دین اتنا آسان ہے کہ دین ہر کوئی اس کو حل کرنے بیٹھ جائے. دین کے مسائل کے سلسلے میں علماء سے رجوع کیجیے. اور یہ قیامت کی نشانی بیان کی ہے اللہ کے نبی نے, جب علماء سے لوگ رابطہ کرنا چھوڑ دیں گے, علماء کو چھوڑ دیں گے تو جاہلوں کی قیادت ہو جائے گی, جاہلوں کی لیڈرشپ ہو جائے گی, لوگ جاہلوں کو اپنا امام بنا لیں گے. آج مسجدوں میں امام نہیں ملتے, جمعہ کے لیے ڈھنگ کے خطیب نہیں ملتے, مدرسوں میں پڑھانے والے اچھے استاد نہیں ملتے. کیوں؟ کیونکہ آج ہم نے علماء کے ساتھ وہ سلوک کرنا شروع کر دیا ہے کہ اب یہ مدرسے میں پہلی بات تو لوگ پڑھنا نہیں چاہتے, اور جو 10 سال پڑھتا ہے, 10 سال پڑھنے کے بعد جب وہ مدرسے سے نکلتا ہے, اس کی عمر کا ایک اچھا خاصا حصہ گزر چکا ہوتا ہے, 10 سال پڑھنے کے بعد وہ سوچتا ہے میں کروں کیا, میرا کیریئر کیا ہے, میرا فیوچر کیا ہے. ہم نے اس عالم کی ایسی ناقدری کی ہے, ہم نے ان کے دائرے کو اتنا تنگ کر دیا ہے کہ آج کوئی بچہ عالم نہیں بننا چاہتا. میرے بھائیو, اپنے علماء کی قدر کرو, ان کا صحیح مقام ان کو دو, ان کی عزت کرو, ان کا احترام کرو, اور دین کے سلسلے میں ان سے رہنمائی حاصل کرو. اللہ قرآن کریم میں کہتا ہے, وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ. علماء سے رجوع کرو اپنے مسائل میں, علماء تم کو صحیح رہنمائی کریں گے. تو یہ چھٹا کام میرے پیارے ساتھیوں ہمیں اور آپ کو کرنا ہے, ہم علماء سے رابطے میں رہیں. نمبر 7, ساتویں چیز, ہم اپنے وقت کی قدر کریں. مسلمان سے زیادہ وقت کی قدر کو کرنے والا کوئی نہیں ہو سکتا. ہمارے یہاں نماز کا وقت مقرر ہے, ہمارے یہاں افطار کا وقت مقرر ہے, ہمارے یہاں سحری کا وقت مقرر ہے, ہمارے یہاں حج کا ٹائم مقرر ہے, ہماری ہر چیز ٹائم پر ہے. ٹائم اگر نکل گیا, آپ کو وہ ثواب نہیں مل سکتا ہے جو ٹائم پر. کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے ٹائم نکل جانے کے بعد عبادت نہیں ہوتی. افطار آپ کو اگر 5:30 بجے مغرب کی اذان ہے تو 5:30 بجے ہی کرنا ہے, آپ 5:29 پہ نہیں کر سکتے. وقت کی ہمارے دین سے زیادہ پابندی کرنے والا کون سا دین. لیکن آج کا مسلمان ہوٹلوں کی چائے کے ہوٹلوں میں بیٹھ کے ٹائم پاس کر رہا ہے. آج ہمارا نوجوان گھنٹوں رات کے 12-1 بجے تک واٹس ایپ اور فیس بک پر چیٹنگ میں لگا ہوا ہے. نہیں میرے بھائیو, سوشل میڈیا کا استعمال کرو, انٹرنیٹ کا استعمال کرو, مگر اپنے کاموں کو مت چھوڑو, اپنی ذمہ داریوں کو مت چھوڑو. ایک اچھے باپ بنو, ایک اچھے بیٹے بنو, ایک اچھے بھائی بنو, ایک اچھے شوہر بنو. بیوی کا وقت اپنے موبائل کو مت دو, ماں باپ کا وقت اپنے موبائل کو مت دو. ماں باپ کا وقت ان کو دو, بیوی کا وقت ان کو دو, بچوں کا وقت ان کو دو, موبائل کا وقت اس کو دو. اپنے وقت کی قدر کرو. نمبر 8, 8ویں چیز جس کی اس وقت ہم سب کو ضرورت ہے میرے پیارے ساتھیوں, وہ یہ ہے کہ ہم اور آپ اس دور, یہ فتنوں کا دور ہے, بہت سارے فتنے ہمارے چاروں طرف ہیں. ان فتنوں سے اپنے عورت کا فتنہ ہے, عورت کا فتنہ. اللہ کے پیارے نبی نے عورت کو بہت بڑا فتنہ قرار دیا. ابھی آپ نے عورت کو پوری تقریر سنی. عورت اگر بے حیا ہو جائے, عورت بے پردہ ہو جائے, مردوں کے لیے بہت بڑا فتنہ ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, میری امت کے مردوں کے لیے عورت سے خطرناک کوئی فتنہ نہیں. اس فتنے سے اپنے آپ کو بچاؤ. مال کا فتنہ ہے, حلال اور حرام کی تمیز آج لوگ بھول رہے ہیں. مال کمانے کے چکر میں آدمی کچھ بھی کرنے کو تیار ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, میری امت کے لیے مال بہت بڑا فتنہ ہے. تو فتنوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. نمبر 9, نوی ذمہ داری جو ہماری اور آپ کی موجودہ حالات میں ہے وہ یہ ہے میرے پیارے ساتھیوں, کہ ہم اور آپ, ہمارے دین کی جو بیس ہے وہ توحید ہے. توحید پر جمے رہیں اور مرتے دم تک اس توحید کی حفاظت کریں. ہمیں دنیا سے الگ کرنے والی چیز توحید ہے, اور یہ توحید اگر ہے قیامت کے دن تبھی ہم کامیاب ہوگے, ورنہ کسی کا دامن پکڑ لیں ہم کامیاب نہیں ہو سکتے. اور 10ویں اور آخری چیز میرے پیارے ساتھیوں وہ یہ ہے کہ ہم آخرت کی فکر کریں.
आखिरत की फिक्र करें। दुनिया के साथ साथ हमारा दीन हमें यह नहीं सिखाता कि हम दुनिया छोड़ दें, हम जंगलों में चले जाएं, पहाड़ों पे चले जाएं। हमारा दीन हमें यह सिखाता, बीवी का हक उसको दो, बच्चों का हक उसको दो, कारोबार को उसका हक दो और अल्लाह को उसका हक दो। हम कितने बड़े नाशुक्र हैं। आज हमारी कितनी बड़ी तादाद ऐसी है कि 5 टाइम अपने रब के दरबार में, अपने रब के हुजूर हम सजदा करने को तैयार हैं। एक घोड़ा होता है, घोड़ा, घोड़े को उसका मालिक थोड़ा सा चारा खिलाता है तो घोड़ा अपने मालिक के लिए इतना वफादार होता है कि अपने मालिक के लिए जान दे देता है, अपने मालिक के लिए मैदान जंग में जान दे देता है। हमारा रब जिसके इतने एहसानात हम गिन नहीं सकते, जिसने ऑक्सीजन दी तो हम सांस ले रहे हैं, जिसकी जमीन पे हम रहते हैं, जिसके आसमान के नीचे जिंदगी गुजारते हैं, उस मालिक के लिए हम 24 घंटे में 5 बार उस मालिक के सामने सर झुकाने को तैयार हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, आखिरत की फिक्र पैदा करो। ये 10 बुनियादी बातें थी, वक्त बहुत कम था, मैंने ज्यादा वक्त ले लिया। हम अल्लाह से दुआ करते हैं, लाल आलमीन तू हमें मौजूदा हालात में इन 10 चीजों पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। रब्बुल आलमीन मौजूदा हालात में मुसलमानों के ऊपर जो परेशानियां हैं, जो मसाइल हैं, तू ऐ अल्लाह इनको हल फरमा दे। ऐ अल्लाह तू हमारे जानो माल की, हमारे इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह हमारे मुल्क की हिफाजत फरमा, हमारे मुल्क की सरहदों की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह हमारे मुल्क में अमन और चैन की फिजा को हम सबको कायम रखने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह इस मुल्क के अमन और चैन को जो लोग खत्म करना चाहते हैं, इस मुल्क के लोगों को आपस में लड़ाना चाहते हैं, ऐ अल्लाह ऐसी ताकतों को, ऐसी कोशिशों को नाकाम कर दे। ऐ अल्लाह तो इस मुल्क की इख्तदार और हुकूमत में इंसाफ पसंद और अदल पसंद लोगों को बिठा दे। ऐ अल्लाह तो जालिमों से हमें नजात अता फरमा, हमारी मस्जिदों की हिफाजत फरमा, हमारे उलमा की हिफाजत फरमा, हमारे दीनी इदारों की हिफाजत फरमा। इस मजलिस में जो लोग बैठे हैं, रब्बुल आलमीन सबकी हाजिरी को कबूल फरमा। जो हम में बीमार हैं सबको शिफाए कामिल आजिल अता फरमा। जो कारोबारी लिहाज से परेशान हैं उनकी कारोबारी मुश्किलों को आसान कर दे। जो कर्जदार हैं उनके कर्जों की अदायगी फरमा दे। इलाहा आलमीन हमें रिस्क हलाल की तौफीक अता फरमा, हमारी रोजी रोटी में बरकत अता फरमा। ऐ अल्लाह दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबियों से हमें नवाज दे। ऐ अल्लाह जो लोग औलाद से महरूम हैं, ऐ अल्लाह उनको नेक और साले औलाद की नेमत नवाज दे। ऐ अल्लाह जो औलाद वाले हैं उनको अपनी औलाद की सही तरबियत करने की तौफीक अता फरमा। इलाहा आलमीन हमारी खवातीन को, हमारी माओ बहनों को भी इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमा। जब तक दुनिया में जिंदा रख इस्लाम पर जिंदा रख, और खात्मा हम सब का ईमान पर हो। आमीन। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।